नमामि देवी नर्मदे। दोस्तों दर्शन कर सकते हैं माता रानी के। देखिए बहुत ही सुंदर प्यार नज़ारा है माँ नर्मदा के। लोग नाव से घूम रहे हैं। ये पैर वाली नाव है। देख माँ नर्मदा के दर्शन मत से सारे पापों कष्टों का निवारण होता है। और आज कुछ खास है, संडे है, बहुत तो लोग स्नान ध्यान करने आए हैं। तो आप लोग भी माँ नर्मदा के दर्शन कीजिए। आप लोग दूर बैठे हैं तो, और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, जिससे बहुत से लोग दर्शन कर सकें। और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको तुरंत वीडियो प्राप्त। कमेंट बुक में जरूर नमामि देवी नर्मदे जय हो।